बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद आरिफ है। Pfsense की लेक्चर में आप सबको खुशामदीद। आज के इस लेक्चर में हम लोग देखेंगे Pfsense ISO इमेज डाउनलोड करेंगे Pfsense के लिंक से, उसका कंप्लीट इंस्टॉलेशन देखेंगे। से आपको बताता चलूँ कि Pfsense फ्री ओपन सोर्स फायरवॉल सॉफ्टवेयर है और 64 बिट में भी अवेलेबल है और 32 बिट में भी। तो चलो चलते हैं अपने लेक्चर की तरफ। डाउनलोड के लिए डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे देता हूँ आप लोगों को। गूगल ओपन कर ले, लिंक इसका है pfsense.org। डाउनलोड पे क्लिक करें। क्लिक करने के बाद सिलेक्ट आर्किटेक्चर कर ले, AMD 64। USB इमेज डाउनलोड करना है, CD इमेज। हम लोग ISO इमेज CD डाउनलोड कर लेते हैं, CD इमेज डाउनलोड कर लेते हैं। ये डाउनलोड ऑप्शन है इसका। मेरे पास ऑलरेडी इसका फाइल पड़ा हुआ है, तो इसको मैं कैंसिल कर लेता हूँ। इंस्टॉलेशन के बाद विंडोर में फाइल, इसको आप अनजिप कर लें। मेरे पास ऑलरेडी इसकी इमेज अवेलेबल है। अगर आपने फिजिकल मशीन में इसको इंस्टॉल करना है तो कोई CD या USB इसके लिए बूटेबल बना दे। बूटेबल USB आप सेटअप फ्रॉम USB भी बना सकते हो। सिंपली USB यहाँ सेलेक्ट कर ले और जो आपकी Pfsense की इमेज है वो सेलेक्ट कर लें। तो ये आपके पास बूटेबल USB बन जाएगी। विन सेटअप टू फ्रॉम फ्लैश में और ISO में भी आप बूटेबल USB बना सकते हैं। टूल में चले जाए, क्रिएट अ बूटेबल USB। ओके, यस, इमेज सेलेक्ट कर लें। Pfsense और यहाँ पे USB DVD वगैरह जो भी आपने जिस चीज़ में भी आपने बूटेबल बनाना था तो स्टार्ट कर लिए बन जाएगी। चूँकि हम लोग इसको वर्चुअल मशीन में इंस्टॉल करेंगे तो हमें कोई बूटेबल USB या CD की ज़रूरत है नहीं, सिर्फ इमेज हमें ज़रूरत है। तो आते एक नया वर्चुअल मशीन बनाते हैं। इसके लिए क्रिएट वर्चुअल मशीन पे क्लिक करें, टिपिकल पे रहने दें, क्लिक नेक्स्ट कर ले। नेक्स्ट करने के बाद Pfsense इमेज, अगर CD है तो CD सेलेक्ट कर ले, अगर CD नहीं इमेज पड़ी हुई है तो ब्राउज कर लें यहाँ से इसको। नेक्स्ट कर रहे हैं, लोकेशन सेलेक्ट कर ले जहाँ पे आपने इसको इंस्टॉल करनी है। मैंने D ड्राइव में वर्चुअल मशीन ऑलरेडी मैंने इसके लिए फोल्डर बनाया हुआ है, इसको मैं ओके कर लेता हूँ। नेम अगर आपने चेंज करना है तो चेंज कर ले, नहीं तो यही रहने दी। नेक्स्ट, स्पेस कम से कम 10 GB होना चाहिए। नेक्स्ट कर रही, कस्टम हार्डवेयर पे आ जाए, कस्टमाइज हार्डवेयर। रैम मैं 2 GB रख देता हूँ, कम से कम 1 GB होना चाहिए। प्रोसेसर 2 कोर मैं 2 कर लेता हूँ। आते हैं लैंड कार्ड की तरफ। लैंड कार्ड जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था कि हमें 2 इंटरफेसेस चाहिए इसके लिए, एक लैन के लिए और एक वैन के लिए। अगर फिजिकल मशीन है हम लोगों के पास
तो एक LAN के लिए और एक WAN के लिए हमें LAN कार्ड की 2 LAN कार्ड की ज़रूरत है। नेटवर्क एडाप्टर 2 नेटवर्क एडाप्टर की ज़रूरत है और जो वर्चुअल मशीन में भी ऑलरेडी इसमें एक सेलेक्ट एक और हम लोग ऐड कर लेते हैं। ऐड कर लिए हम लोग LAN कार्ड ऐड कर लेते हैं। नेक्स्ट इसको कर लेते हैं फिनिश। एक छोटा सेटिंग आपको यहाँ पे बताता चलूँ, जो फर्स्ट नेट है हम लोग के पास नेटवर्क एडाप्टर है, इसको हम लोग रख देते हैं ब्रिज पे, और जो सेकंड है उसको रख देते हैं कस्टम स्पेसिफिक वर्चुअल मशीन। ये मैं आपको बाद में बताता हूँ कि इसको एक बाद में आपको बताता हूँ कि इसको ब्रिज पे मैंने क्यों रख दी और दूसरे को कस्टम पे क्यों रख दिया। इसको कर लेते हैं क्लोज, फिनिश। वर्चुअल मशीन क्रिएट हो गया pfSense के लिए। ओके, इंस्टॉलेशन भी इसका बिल्कुल ही सिंपल है, सिर्फ नेक्स्ट नेक्स्ट और कुछ भी नहीं है इसमें। एक्सेप्ट कर लें, एक्सेप्ट के बाद ओके, लोडिंग कंटिन्यू विद डिफॉल्ट की मैप। डिस सेटअप को भी ट्रू पे रख दें। ओके, भी कुछ देर में इंस्टॉल हो जाएगा। थोड़ा सा टाइम इसके ऊपर लग जाएगा, 3 से 4 मिनट। इंस्टॉलेशन कंप्लीट, इसको रिबूट कर लें। रिबूट, कॉन्फ़िगरिंग इंटरफेसेस।
अच्छा, pfSense हम के पास इंस्टॉल किए। तो इसने जो है ना वैन के लिए और लैन के लिए ऑटो आईपीज इसने जो है ना डिटेक्ट कर लिए। नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह मैं आप लोगों को बताऊंगा कि हम लोग pfSense को यूआई मोड में किस तरह वेब ब्राउज़र में एक्सेस कर सकते हैं। तो तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़, मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में।